देहरादून से इस वक्त की खबर। कई जिलों में आज भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट हुआ जारी। उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ में भारी बारिश और बर्फबारी की बनी पूरी संभावनाएं। मौसम विभाग ने बारिश और बर्फबारी को लेकर किया ऑरेंज अलर्ट जारी। देहरादून, टिहरी, पौड़ी, नैनीताल, चंपावत, उधम सिंह नगर, हरिद्वार में बारिश के साथ ओलावृष्टि और बिजली गिरने की भी बनी संभावनाएं। मौसम विभाग की माने तो मौसम का बदला मिजाज 30 जनवरी तक दिखाई देगा। उत्तराखंड में अगले 48 घंटे भारी बारिश और बर्फबारी के होने का है अनुमान।